अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको ठीक ठाक रखे। इसी दुआ के साथ आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने पैन में ऑयल डाला। मैं आज बना रही हूँ चिकन और पोटैटो ग्रेवी। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो इसमें मैंने 3 अदरक मीडियम ऑनियन शामिल किए। इसे ना गोल्डन ब्राउन करना है। गोल्डन ब्राउन करने से सुनहरी सा और बताएं सब कैसे हैं। वेदर चेंज हो गया है बहुत। अब देखें गोल्डन ब्राउन होने वाले हैं हमारे ऑनियन। तो इसे अच्छी तरह से फिर मिक्स किया था मैंने। अगेन मिक्स करें इसे। वेदर बहुत नाइस हो गया है। बाहर सर्दी तो स्टिल है लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं है। शुक्र है दिन भी थोड़े से बड़े हो गए हैं। तो अब जब गोल्डन हो जाए ना ऑनियन तो इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट डालें। इसमें मैंने जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाला और अच्छी तरह से मिक्स किया। अब इसमें मैंने 3 अदर टमाटो लिए थे तो वो मैंने डाले। इसको ना अच्छी तरह से जो टमाटर है ना अच्छी तरह से सॉफ्ट में तक पकाएंगे। ये देखिए अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गए हैं। अभी और मैं थोड़े से सॉफ्ट करूँगी। फिर इसमें मैं ये मसाले डालूँगी। हल्दी, नमक, मिर्च, ज़ीरा, धनिया, लाल मिर्च और काली मिर्च, ये सब मैंने डाला और अच्छी तरह से मिक्स किया। तो इसमें अब मैं थोड़ा सा पानी भी डालूँगी ताकि जो मसाला अच्छी तरह से ना सॉफ्ट ऑनियन हो जाए और मसाला अच्छी तरह से भुन जाए। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जो प्याज मोटा है ना थोड़ा साथ साथ स्मैश करते जाएं। ये देखिए भुन चुका है हमारा ऑनियन और मसाला सब नाइस सा हो गया है तैयार। अब इसमें मैंने चिकन डाला है। बोनलेस चिकन है ये थाई का। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, भूनेंगे अच्छी तरह से इसे। ये देखिए हमारा चिकन बोनलेस भुन चुका है तकरीबन। ऑयल भी आने वाला है ऊपर। अच्छी तरह से इसे हिलाते जाएं। अब इसमें मैं भुन चुका है ना। अब इसमें मैं पोटैटोज डालूंगी। पोटैटो डाल के ना इसे अच्छी तरह से भुनेंगे। जब आलू डालेंगे ना फिर अच्छी तरह से इसे मिक्स करके भुनेंगे थोड़ी देर। अब इसमें पानी डालेंगे। आप अपनी मर्ज़ी से जितना पानी डालना है डालें। मुझे इतना ही डालना था तकरीबन। तो ज़्यादा ग्रेवी नहीं, बच्चे शौक से खाते इतनी। इतना मज़े का बना था बच्चों ने ख़त्म भी कर दिया है। जी मैं गई थी नान लेने। तो मैंने कहा छोटा सा क्लिप लेके आप लोगों से शेयर करती हूँ। बाहर गई थी थोड़ी देर के लिए फ्रेश एयर बाहर गई थी थोड़ी देर के लिए फ्रेश एयर लेने के लिए।
बहुत नाइस व्यू लगा था। जी मैंने कोफ्ते बनाए थे। इसमें ना मैंने ऑयल डाला था, बेसन, नमक, मिर्च, हल्दी, जिंजर गार्लिक पेस्ट, प्याज और ग्रीन चिली का पेस्ट, 1 एग डाल के अच्छी तरह से मिक्स किया था कोफ्ते बनाने के लिए। कोफ्ते बना के ना फिर थोड़े से मैंने ओवन में कर लिए थे। तो जब थोड़े से सही तरह से हो जाए, ये ना टूटे, इसलिए ना इसको थोड़े से मैं करके ना ऐसे ओवन में, फिर ठंडे जब हो जाएंगे फ्रीज़ कर लूँगी।